लेकर जा रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि ये मशहूर व मारूफ फिल्म कहाँ फिल्मबंद की गई, इसकी शूटिंग कहाँ हुई? तो चलें आज हम अवतार के सहर अंगेज पहाड़ों की सैर करते हैं। चीन के सूबे हुनान के शहर जोंगजियाजी में वाक़ई एक नेशनल फॉरेस्ट पार्क है। 1982 यानी कि 1982 में इस पार्क को चीन का पहला नेशनल फॉरेस्ट पार्क तस्लीम किया गया, जिसका रकबा 4,810 हेक्टेयर यानी 11,900 एकड़ है। जोंगजियाजी नेशनल फॉरेस्ट पार्क वुलंगियान सैनिक एरिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। 1992 में वुलंगियान को बाज़ाब्ता तौर पर यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पर तस्लीम किया गया। इस पार्क की सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र जोग्राफियाई खुसूसियत सुतून की तरह फॉर्मेशन है जो पूरे पार्क में नज़र आती हैं। इस इलाके में कार्स्ट लाइमस्टोन की 2000 से ज़्यादा नैरो पीक्स मौजूद हैं। मौसम सरमा में ज़्यादातर आबो हवा और बर्फ़ इन सुतूनों की तश्कील करती है। जोंगजियाजी पहाड़ों को मकामी लोग फ्लोटिंग माउंटेन भी कहते हैं, क्योंकि जब यहाँ धुंध पड़ती है तो ऐसा लगता है जैसे वो हवा में तैर रहे हैं। ये नज़ारा बेइंतहा सहर अंगेज़ होता है और देखने वालों को हैरतज़दा कर देता है। यही वजह है कि यहाँ के सहर अंगेज़ मनाज़िर जेम्स कैमरून की हिट फिल्म अवतार में मनाजिर की दिलकशी का बाइस बने हैं। फिल्म अवतार में तैरते हुए पहाड़ों के सीन फिल्मबंद करने के लिए इस फिल्म के डिज़ाइनर्स ने बहुत से मुख्तलिफ पहाड़ों को मुंतखब किया, लेकिन सबसे ज़्यादा स्पेशली तौर पर यानी ख़ास तौर पर जो है वो चीन के कार्स्ट लाइमस्टोन फॉर्मेशन को पसंद किया।
पर साल भर हवा में नमी रहती है। इसके नतीजे में पौधों की बहुत ज़्यादा अफज़ाइश होती है और नहरों की वजह से ये बहुत अच्छी तरह नशोनुमा पाते हैं। यहाँ जंगली हयात और पौधों की 500 से ज़्यादा अक़साम हैं, जिनमें नायाब बंदर, कंगू के दरख्त और हज़ारों से तादाद में रंगीन परिंदे शामिल हैं। अगस्त 2016 में ज़ोंगजियाजी ग्रैंड कैनियन में ज़ोंगजियाजी ग्रैंड कैनियन ग्लास ब्रिज तामीर किया। ये दुनिया का सबसे लंबा 1410 फीट और दुनिया का सबसे ऊंचा 980 फीट की बुलंदी पर पैदल चलने वाला ग्लास ब्रिज है। सात 4,455 मीटर के रकबे पर फैले हुए टियानमेन माउंटेन की केबल कार दुनिया की सबसे तवील केबल कार है। ये केबल कार ज़ोंगजियाजी शहर के वसत से पहाड़ी चोटी तक बराह रास्त जाती है। इस केबल कार के पूरे सफ़र में कुल 28 मिनट लगते हैं। इसके रास्ते में ज़ोंगजियाजी शहर के निहायत हसीन और हैरत अंगेज़ कुदरती माहौल का नज़ारा होता है, जिसमें खूबसूरत घरों की छतों, खेतों, झीलों, जंगलों और पहाड़ों के नज़ारे शामिल हैं। टियानमेन माउंटेन पर पहला ग्लास वॉक स्काईवे वॉक ऑफ फेथ के नाम से नवंबर 2011 में खोला गया था। तब से ये सयाहों की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। और दूसरा ग्लास स्काई वॉक 2015 में खोला गया। ये ग्लास स्काई वॉक 60 मीटर लंबा और 1.6 मीटर चौड़ा है। ये 1430 मीटर की बुलंदी पर वाक़ई है। ये बहुत ज़बरदस्त एडवेंचर है। इस वॉक में ऐसा महसूस होता है जैसे हम आसमान पर वॉक कर रहे हों। ये एडवेंचर नाकाबिले फरामोश होता है। ज़ोंगजियाजी ग्रैंड कैनियन की इंतज़ामिया ने यहाँ पे एक एलिवेटर नस्ब करवाया है जिसका नाम है बैलोंग एलिवेटर और इसके लफ्ज़ी तौर पर मायने हैं 100 ड्रैगन्स स्काई लिफ्ट। ये स्काई लिफ्ट 326 मीटर फुट की बुलंदी पर दुनिया की सबसे लंबी यानी कि टॉलेस्ट आउटडोर लिफ्ट है। ये सयाहों को 2 मिनट से भी कम वक्त में पहाड़ की चोटी तक ले जाती है। इसमें 3 अलग-अलग ग्लास एलिवेटर हैं और इनमें से हर एक में 50 अफराद जा सकते हैं। ये लिफ्ट 2002 में आवाम के लिए खोल दी गई। जी व्यूअर्स, तो कैसा लगा आपको ज़ोंगजियाजी नेशनल पार्क और कैसी लगी आपको ये वीडियो? अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आ गई है तो फिर लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि सबको इतने हसीन नज़ारे देखने का मौका मिले और इसके बारे में मालूमात भी उन तक पहुँचें। और सब्सक्राइब तो लाजमी आपको करना ही करना है और बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।